तो फ्रेंड, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने नथिंग 3 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप नथिंग 3 5G फ़ोन यूज़ करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपको नथिंग 3 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला इस वीडियो में, तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों चलिए, दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप लोग को बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोग को एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट में आ जाना है। तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका नथिंग 3 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों, उसके बाद से बैक आना। बैक आने के बाद आप लोग को सिस्टम में आ जाना है। सिस्टम में आने के बाद आप लोग को डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। उसके बाद तो दोस्तों, यदि आप नथिंग 3 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका नथिंग 3 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यही 3 सेटिंग करना है, उसके बाद से आपके नथिंग फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।